हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल द नॉलेज डाइट पर। फ्रेंड्स, हमारे आज के वीडियो का टॉपिक है हनी टच मधुबानी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, हनी टच मधुबानी डाबर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। यह एक आयुर्वेदिक रेमेडी है जो हनी के साथ आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको यूज कैसे किया जाता है, इसका डोज क्या है, इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, इसको लेने का सही समय रात को खाना खाने के बाद सोने के टाइम 1 चम्मच, और इसको पीने के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी की समस्या हो और वो काफ़ी दिनों से ठीक नहीं हो रही हो, बाज़ार के सभी सिरप आप ट्राई कर चुके हो और परेशान हो, फिर भी आपका कफ और खांसी सही नहीं हो रहा हो, तो आप मधुबानी ज़रूर ट्राई करें। इसके यूज से आपकी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी, चाहे वो कितनी भी पुरानी खांसी क्यों न हो। फ्रेंड्स, यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, जिसका कीमत है 105 रुपये। आप देख सकते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।